ये चिकन 30 रुपए का है। ये चिकन 20 रुपए का है, ले जाओ ले जाओ। ये चिकन 15 रुपए हो गया, ले जाओ ले जाओ। चिकन 10 रुपए हो गया, ले जाओ। मुझे दे दो 10 रुपए में। ठीक है, ले जाओ। 10 रुपए मिल गया। 50 का 2 चिकन, 50 का 2 चिकन। हाँ 50 का 2 चिकन, लाओ मुझे दे दो।